सभी दर्शकों से नमस्कार। आयुर्वेदिक अपनाइए, अपना शरीर स्वस्थ बनाइए। हालांकि पेट के लिए मैं बहुत वीडियो बना चुका हूं, एक से एक वीडियो बना चुका हूं, जो अच्छे लोगों ने बढ़िया लाभ भी उठाया है। और फिर भी पेट के लिए बहुत कमेंट भी आते हैं, लोग फ़ोन भी बहुत करते हैं कि भाई जी पेट हमारा गुड़गुड़ाता रहता है, जैसे गोल गोल कुछ घूमता रहता है, पेट साफ नहीं होता है, इसकी वजह से हमारी शक्ति पावर कमती जा रही है, अन्य समस्या आने लगी हैं, घुटनों में दर्द बना रहता है। कोई ना कोई अगर पेट साफ नहीं होता आपका, तो ये मान के चलिए कि शरीर में कोई ना कोई मज उत्पन्न होना ही होना है। क्योंकि सबसे बड़ी पेट शाम, आयुर्वेदिक में कहावत है कि शाम सवेरे झाड़े जावे तो उसका पैसा वैद न पावे। अगर वो शाम उसका पेट बराबर साफ होता है, दोनों टाइम फ्रेश होने जाता है उस समय के हिसाब से, तो जल्दी किसी वैद्य हकीम के पास नहीं जाएगा वो। तो अगर पेट से आप परेशान रहते हैं तो एक बहुत अच्छा नुस्खा बताने जा रहा हूँ, इसको अवश्य प्रैक्टिकल करिएगा। ये 100% दावा है मेरा, इसको प्रैक्टिकल करके देखिए। आपको परमात्मा है आपके मेरे बीच में, इसको प्रैक्टिकल करके अगर आप देखते हैं तो आपको अवश्य पेट की किसी प्रकार की समस्या हो, कितनी पुरानी समस्या हो, सबका समाधान आपको मिलेगा। आपको करना क्या है, पिपरमेंट लेना है आपको 1 तोला, ध्यान दीजिए। शुद्ध कुचला लेना है आपको 2 तोला। सोडा बाई कार्ब आपको लेना है 3 तोला। छोटी हरड़ लेना है आपको 4 तोला। हिंग वस्त्र चूर्ण आता है, बाजार से बना बनाया मिल जाए, घर में बना सकते हैं, 5 तोला। सबको मिला करके एकत्र कर लीजिए और एक मासा जल के साथ आप लेना इसको शुरू कर दीजिए। मेरा दावा है, 100% का दावा है, ये सब बाज़ार में मिल जाएंगी। कोई ज़रूरी नहीं है कि मिलेगी नहीं, यहाँ भटकना है आपको। इसको ला करके खाना शुरू कर दीजिए। आप इसको 15 दिन खा करके देख लीजिए। 15 दिन में देखिए आपका पेट पानी हो जाएगा। चाहे उल्टा गैस बनती हो, चाहे खट्टी डकारें आती हो, चाहे पेट में जलन होती हो, गले में जलन होती हो, किसी प्रकार की दिक्कत हो, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और अगर आपको लाभ मिलता है तो मेरे चैनल को आप फॉलो कर लें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो आपको देखने को मिलते रहें। और अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो मैं यूपी बांदा से हूँ। बांदा में बिजली खेड़ा में श्री साईं आयुर्वेदिक सेवा केंद्र के नाम से मेरी दुकान है। लल्लू प्रजापति सतीग्राम जारी के नाम से मैं जाना जाता हूँ। मेरा मोबाइल नंबर है 9455 073 904। सभी से मेरा निवेदन है कि आयुर्वेदिक अपनाइए, अपना शरीर स्वस्थ बनाइए।